अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम एजाज़ है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ओनली ट्रैक्टर। दोस्तों, रूसी ट्रैक्टर गियर क्यों निकाल रहा है या कोई भी गियर निकाल रहा है तो किस चीज़ में मसला होता है, तो इस पे आज मुकम्मल डिटेल देने वाला हूँ। वीडियो आखिर तक देखें और लाइक ज़रूर करें। तो रूसी ट्रैक्टर गियर निकाल रहा है, कोई भी गियर निकाल रहा है तो किस चीज़ में मसला होता है। तो कोई भी गियर निकाल रहा है तो गियर लीवर का जो टापा होता है, वो टापा आपने उतारना है। 12 काबले उसके होते हैं तो उसके आप उतार लेना है। उतारने के बाद उसके नीचे जो होता है वो शिफ्टर होता है। और शिफ्टर का काम क्या होता है? शिफ्टर का काम होता है गियर लगाना, एक गिरारी को न्यूट्रल करना और दूसरी को आगे धकेलना। जैसे गियर लगता है, हर गियर के गिरारी के सिस्टम इस गिरारी में होते हैं, शिफ्टर में होते हैं। तो जब आगे पीछे होता है तो इसमें एक गोली होता है, और जैसे वो न्यूट्रल में पकड़ के रखता है तो वो शिफ्टर को, और गोली का झरी होता है। नीचे गोली के ऊपर स्प्रिंग होता है। वो स्प्रिंग ने वो काफ़ी नीचे दबाता है, गोली को काफ़ी नीचे दबा के रखता है। तो गोली का झरी होता है, और उस झरी को गियर को पकड़ के रखता है। तो उस झरी में जब गोली होता है और स्प्रिंग उसको दबा के रखती है तो उस गियर को पकड़ता है जिस गियर में ट्रैक्टर होता है। और जब ट्रैक्टर काफ़ी चलते हैं तो ये झरी भी ख़त्म हो जाते हैं। जब ट्रैक्टर ज़्यादा चलता है तो ये झरियाँ भी ख़त्म हो जाती हैं और स्लो बन जाता है, और ये स्प्रिंग ऊपर से ढीला हो जाता है। या गोली में कोई मसला आता है, गोली जो है टूट भी सकती है। अगर गोली टूट जाए तो फिर भी मसला होता है। शिफ्टर निकालने से पहले जो गियर निकाल रहा है उस गियर को लगा के चढ़ावा देखना है। गियर कोई भी लगाना है, फिर निकालना है। चढ़ावा देखना है कि गिरारी का चढ़ावा कितना है। गिरारी का चढ़ावा कम है तो चढ़ावा बढ़ा देना है। वो चढ़ावा बढ़ता कैसे है? शिफ्टर के 4 काबले होते हैं। शिफ्टर को खोलें और खोलने के बाद शिफ्टर के अंदर प्लेट होता है। वो प्लेट खोलें, स्प्रिंग को देखें, गोली को देखें, झरी को देखना है। टॉप वाले गिरारी है उसे पीछे करेंगे तो तीसरा लो गियर का भी ऑप्शन होता है, और हाई का छीमे का भी इसी गिरारी में लगता है। और अगर गिरारी के दांत ख़त्म हो जाएं, और ख़त्म क्यों होते हैं? जब गियर लगाते हैं और गियर आवाज़ देता है तो गिरारी का दांत जो है वो ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं, और कुछ अरसे के बाद गियर निकालना शुरू कर देता है। ये जो गिरारी है, ये गिरारी अगर पीछे निकाल रहा है तो इसका टॉप गिरारी का शाफ्ट होता है, और शाफ्ट दोनों साइडों के बेरिंग कमज़ोर हो गए, या शाफ्ट के ऊपर झरी होता है जिसके गिरारी आगे पीछे होता है। वो आगे पीछे वाली झरी है, और झरी ख़त्म हो जाए, कमज़ोर हो जाए, फिर भी गियर निकाल देता है। नहीं, और हाँ, और अगर पिनियन शाफ्ट है और पिनियन शाफ्ट में प्ले बन जाए और उसमें एक एडजस्ट होता है, वो एडजस्ट में प्ले हो गई, और बेरिंग दो लंबे गोली लंबे गोली के होते हैं और उनमें प्ले बन जाए, आप एडजस्ट नहीं कर रहे हैं या आपने एडजस्ट नहीं किए, फिर भी वाइब्रेशन करता है, और वाइब्रेशन करने के वजह से गियर निकाल देता है। अगर टॉप गिरारी का बेरिंग गिरारियाँ वगैरह डालना है तो वो पूरा गियर को निकालना होगा। पूरा गियर निकालने और गियर खोलने के बाद गियर को चेक करें। मिस्त्री उसको उसकी कितने गिरारियाँ डाउन हो गई हैं, मिस्त्री उसको चेक करेगा, और कितने बेरिंग हैं, कितने शाफ्टी हैं। और खर्चे की बात करें तो बहुत खर्चा हो सकता है। अगर ट्रैक्टर में हांडे का काम ना हो, हांडा तब्दील करना पड़ गया तो लाख से खर्च ज़्यादा हो सकता है। और अगर गिरारियां बेरिंग डालने पड़ें तो भी लाख के बराबर खर्च बन जाता है। अगर कम से कम खर्च की बात करें तो उसका वो 30 से 40 हज़ार, 50 हज़ार, ये तो कम से कम खर्च है। अगर जेन्युइन मेड इन बेलारस के
सामान डालें तो MT3 के निशान होते हैं उनके ऊपर। अगर वो चाइना के डालें या पाकिस्तानी डालें या जो है गिरारियों के दांत बनवाएं और बनवा लें, काफ़ी सस्ते बनते हैं लेकिन चलते बिल्कुल भी नहीं हैं। चंद माह के बाद फिर ख़त्म हो जाएंगे। अगर जेन्युइन गिरारियाँ मेड इन बेलारूस MT3 के मिलें तो बहुत अच्छे सामान होते हैं और मिल जाते हैं। पाकिस्तान में बहुत सी जगहों से ये मिलता है और लेकिन काफ़ी महंगा होता है और महंगा होने के वजह से लोग असल सामान नहीं डालते हैं। गियर निकलता है तो इसके वजह से क्या होता है कि गियर निकालने का वजह क्या होता है दोस्तों, उसका गियर निकालने का वजह मसला ये होता है। सबसे पहले नया ज़ीरो ट्रैक्टर आता है तो उसमें चढ़ावा कम होता है और उस वक्त गिरारी जो है वो नया होता है। ट्रैक्टर गिरारी जो है गियर नहीं निकालता है लेकिन जब हम चलाते हैं गियर काफ़ी आवाज़ देता है। आवाज़ दे दे कर उसकी गिरारी थोड़ी भी डाउन हो जाए तो फिर गियर को नहीं रोकता है, वो गियर को निकाल देता है। बहुत से ड्राइवर और मिस्त्री कोशिश करते हैं कि इसका चढ़ावा बढ़ा दें। अगर गिरारी आधी डाउन हो चुकी है तो चढ़ावा बढ़ा भी दें तो कुछ दिन के बाद वो फिर गियर निकालना शुरू कर देता है। तो इसका हल यही है कि गियर बॉक्स को घर पे खोलना है, सारा सामान जो है चेक करवाना है। जो चीज़ खरीदना है तो मिस्त्री को जो है अपने घर लाएं, वहाँ आपको मिस्त्री आपको सामान लिख कर देगा और मेड इन बेलारूस के सामान लाएं। फिर मिस्त्री को लाएं और वो आपको एक ही दिन में गियर जो है फिट करके सारा मुकम्मल कर देगा। और क्योंकि मिस्त्री के पास जब ट्रैक्टर जाता है तो वो बहुत जल्दी फिटिंग करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उनके पास बहुत जो है रश होता है तो वो ट्रैक्टर को कुछ दिन खड़ा नहीं कर सकते हैं। तो आप सामान लाएं, मेड इन बेलारूस का सामान लाएं, वो सामान जो है इसमें डालें तो काफ़ी चलने वाला सामान होता है। हांडी के दोनों साइडों पे नक्के होते हैं, बेरिंग जिस पे चढ़ता है। अगर वो इस पे आप जुल्म करें, ट्रैक्टर को झटके दें तो ये हांडी के नक्के टूट जाते हैं। बेरिंग वाले जगह काफ़ी जो है हांडी भी महंगा होता है और रूसी ट्रैक्टर काफ़ी देर तक चलता रहता है, आवाज़ करता रहता है, लोग नहीं चेक करवाते हैं और इसका जो है खर्च लाखों तक पहुंच जाता है। तो लाखों तक पहुंच जाता है। अगर वक्त पे इसका जो है ध्यान रखा जाए तो आगे ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। अगर ट्रैक्टर गियर निकल रहा है और ट्रैक्टर चलाते रहोगे तो पिनियन शाफ्ट भी चला जाएगा, टॉप गिरारी का शाफ्ट भी चला जाएगा। तो काफ़ी ज़्यादा जो है नुकसान जो है खर्चा ट्रैक्टर पे आ जाएगा। तो जो है काफ़ी ज़्यादा खर्चा आ जाता है तो फिर लोग कहते हैं यार रूसी ट्रैक्टर का गियर का खर्चा काफ़ी ज़्यादा है, फिर लोग ये कहते हैं, लेकिन ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप इसका जो है एडजस्ट करते रहें, इसमें ऑयल सही देते रहें, इससे जो है झटके वगैरह ना दें और ट्रैक्टर के गियर आवाज़ ना करें तो मैं गारंटी देता हूँ कि 15 से 20 साल ट्रैक्टर का गियर खुलता ही नहीं है अगर नया है तो। इसमें ऑयल सही से देते रहें, गियर आवाज़ ना कर रहे हों और उसका देखभाल करें और वक्त पर इसकी जो है देखभाल करें तो खर्चा आपके जो है ज़्यादा नुकसान भी नहीं होगा और ट्रैक्टर के ऊपर ज़्यादा खर्चा भी नहीं होगा और ज़्यादा खर्चा ट्रैक्टर मांगेगा भी नहीं। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में।